आवाज़ कल्ब हार्ट साउंड। अगर दिल की धड़कन को सुना जाए तो दो मुख्तलिफ आवाज़ें सुनाई देती हैं। इनको लुब और डुब के अल्फाज से ज़ाहिर किया जाता है। पहली आवाज़ लुब जो कि हल्की मगर तवील होती है। ये आवाज़ बतनी उदराज के सिकुड़ने और उदनी बतनी वाल्वों के बंद होने की होती है। आमतौर पर दिल की कोई तीसरी आवाज़ नहीं होती, लेकिन अगर वाल्व में या दिल के खानों में कोई ख़राबी हो जाए या खून का दबाव तेज़ और बहाव तेज़ हो जाए तो एक तीसरी आवाज़ भी सुनाई देती है, जिसको मरमर कहते हैं। किसी सियाल मादा के तंग सुराग में से गुजरने पर पैदा होने वाली आवाज़ को मरमर कहते हैं। खून का दबाव, ब्लड प्रेशर। खून की नालियों की दीवारें उजलाती होती हैं और उनमें ख़ास लचक पाई जाती है। यह लचक दौरान खून में अहम किरदार अदा करती है। खून के दबाव से मुराद वो दबाव है जो खून दिल की नालियों पर डालता है। खून का दबाव शरीयानों में वरीदों के मुकाबले में ज़्यादा होता है। आमतौर पर मदरजा ज़ैल इसके लिए इस्तिलाहात इस्तेमाल की जाती हैं। दिल के सिकुड़ने को इनकबाज या सिस्टोल के दौरान ज़्यादा से ज़्यादा दबाव, दिल के फैलने या इनबसात डायासिस्टोल के दौरान कम से कम दबाव। डायास्टोल और सिस्टोल के दरमियानी फ़र्क को पल्स प्रेशर कहते हैं। खून शरीयानों यानी आर्टरीज़ की दीवारों पर जो दबाव डालता है उसको आर्टीरियल ब्लड प्रेशर कहते हैं, और खून वरीदों की दीवारों पर जो दबाव डालता है उसको वीनियस ब्लड प्रेशर कहते हैं। वेंट्रिकुलर सिस्टोल के दौरान जब बायां बतन खून को शरीयाने आदम में फेंकता है तो खून का दबाव अपनी इंतहा को पहुंच जाता है। इसको सिस्टोलिक बीपी कहते हैं, जो कि पूरे जिस्म को भेजा जाता है। डायसिस्टोलिक की तरह चूँकि दिल मुकम्मल आराम की हालत में होता है और खून को कहीं नहीं भेजता, उस वक्त जिस्म में खून की नालियों पर जो दबाव होता है उसको डायसिस्टोलिक ब्लड प्रेशर कहते हैं। सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर बालिग लोगों में नॉर्मल तकरीबन 100 से 145 मिलीमीटर मरकरी होता है और ज़ईफ़ अफराद में 100 से 140 से 150 मिलीमीटर मरकरी होता है। डायसिस्टोलिक बाला अफराद में नॉर्मल ब्लड प्रेशर तकरीबन 60 से 90 मिलीमीटर मरकरी तक होता है। खून का दबाव स्फिग्मोमैनोमीटर्स के ज़रिए मालूम किया जाता है। इसको आमतौर पर मदरजा ज़ैल तरीके से ज़ाहिर करते हैं। सिस्टोलिक बीपी 120 mmHg को बीपी 80 mmG डायसिस्टोलिक को ज़ाहिर करता है। सिस्टोलिक खून को दबाव वर्जिश से, दिमागी परेशानियों से, खौफ से, इमोशन से तब्दील हो सकता है। इसलिए यह खून का दबाव उस वक्त मालूम करना चाहिए जब इंसान आराम कर रहा हो। इसके बरक्स डायसिस्टोलिक बीपी बीमारी की हालत में बढ़ता है। नींद की हालत में लिए गए ब्लड प्रेशर को आइडियल ब्लड प्रेशर कहते हैं।